Hello student, this is part 3 of our chapter number 3 of Geography, our changing earth. In the previous video we have learnt about volcano and in this part 3 we will learn about earthquakes. Earthquakes, what is earthquake? अर्थ की जो हमारी सरफेस होती है उसमें एक सडन वाइब्रेशन आना, ट्रेमर आना, उसी को हम क्या बोलते हैं? अर्थक्वेक. एंड इट इज़ कॉज्ड ड्यू टू द वॉल्केनिक एक्शन और डिस्टर्बेंस बीनीथ द क्रस्ट. हमारी अर्थ क्रस्ट के नीचे जब कोई डिस्टर्बेंस होता है उसकी वजह से क्या कर होते हैं? अर्थक्वेक्स. प्रेशर बिल्ड्स अप बिटवीन द लिथोस्फेरिक प्लेट्स व्हेन दे कोलाइड और रब अगेंस्ट ईच अदर. जब दो प्लेट्स आपस में कोलाइड होती है या फिर रब होती है एक दूसरे के अगेंस्ट, तो उनमें क्या होता है? प्रेशर बिल्डअप होता है और उस प्रेशर की वजह से हमारी अर्थ की जो प्लेट्स है उनमें शेक होता है, वाइब्रेशन होता है, और वही क्या कहलाते हैं? अर्थक्वेक. और अर्थक्वेक किसी भी लेवल पे हो सकते हैं, वो माइल्ड भी हो सकते हैं और एक्सटेंसिव और बहुत ज़्यादा सीवियर भी हो सकते हैं. पॉइंट बिलो द अर्थ वेयर द वाइब्रेशन बिगिन इज कॉल्ड फोकस. जहाँ से वाइब्रेशन स्टार्ट होता है अर्थ में उस पॉइंट को हम बोलते हैं फोकस. एंड ऑन द पॉइंट डायरेक्टली अबव द फोकस ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ, यानी फोकस पॉइंट होता है बिलो द सर्फेस ऑफ द अर्थ और एपिसेंटर पॉइंट होता है अबव द सर्फेस ऑफ द, यानी कि ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ. द वाइब्रेशन रीच द एपिसेंटर. जैसे ही वाइब्रेशन एपिसेंटर पे पहुंचता है इट स्प्रेड्स इन ऑल डायरेक्शन. ये सभी डायरेक्शन में क्या होता है? स्प्रेड हो जाता है इन कॉन्सेंट्रिक वेव्स नोन एज, और इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? अर्थक्वेक वेव्स या फिर सिस्मिक वेव्स. द इंटेंसिटी ऑफ एन अर्थक्वेक इज मैक्सिमम नियर द एपिसेंटर. और सबसे ज़्यादा जो इंटेंसिटी होती है हमारे अर्थक्वेक की सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? ये एट द एपिसेंटर सबसे ज़्यादा ये तेज़ होता है और डिक्रीजेज एज द डिस्टेंस इंक्रीजेज फ्रॉम द एपिसेंटर. और जैसे जैसे आप एपिसेंटर से दूर होते जाते हैं इसकी जो इंटेंसिटी है वो डिक्रीज होती जाती है. नाउ हाउ मेनी टाइप्स ऑफ अर्थक्वेक वेव्स वी हैव? अर्थक्वेक वेव्स मीन्स जिस ऐसी एनर्जी वेव्स जिसके थ्रू हमारी अर्थ लेयर जो है उनमें ट्रैवलिंग हो रही है. किसकी? अर्थक्वेक की. जो अर्थक्वेक का इरप्शन जो हुआ है वो जिस स्पीड से जिन वेव्स के थ्रू जिस डायरेक्शन में वो मूव कर रहा है उन्हें हम बोलते हैं अर्थक्वेक वेव्स. तो वी हैव 3 टाइप्स ऑफ अर्थक्वेक वेव्स. फर्स्ट वन इज प्राइमरी वेव्स जिनको हम पी वेव्स के नाम से जानते हैं, सेकेंडरी वेव्स और एस वेव्स, एंड सरफेस वेव्स और एल वेव्स. नाउ फर्स्ट वन इज प्राइमरी वेव्स और पी वेव्स. दीज आर लॉन्गिट्यूडनल इन नेचर. ये कैसी होती है? लॉन्गिट्यूडनल. दे ट्रेवल फास्टर. ये हर बाकी अदर वेव से सबसे ज़्यादा तेज़ मूव करती है और सॉलिड, लिक्विड और गैस ये तीनों मीडियम से क्रॉस कर सकती है. सेकेंडरी वेव्स ये 90 डिग्री पे मूव करती है, यानी राइट एंगल पे ये मूव करती है. एंड ये पी वेव्स यानी प्राइमरी वेव्स से स्लोअर होती है और ये सिर्फ किससे पास होती है? सॉलिड से, ना कि लिक्विड और गैस से. और इनमें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग शेकिंग ऑफ एक्शन होता है, किसका? वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा होती है इसमें. नेक्स्ट है सरफेस वेव, जो सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव वेव्स होती है. क्यों? क्योंकि ये सरफेस पे आती हैं. दे ट्रेवल अलॉन्ग द सर्फेस ऑफ द अर्थ एंड आर स्लोअर देन एनी अदर वेव. ये बाकी दोनों वेव से स्लो होता है लेकिन ये सरफेस पे आता है और सरफेस पे ही सारी लिविंग जो ह्यूमन बींग्स हैं और प्लांट्स हैं वो वहीं सर्वाइव करते हैं. इसी वजह से सरफेस पे सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होता है. नाउ हाउ कैन वी मेजर द अर्थक्वेक? क्या ऐसे फिनोमिना है हमारे पास जिनके थ्रू हम अर्थक्वेक को मेज़र कर सकते हैं? तो एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके थ्रू हम डिटेक्ट कर सकते हैं, मेज़र कर सकते हैं और उन वाइब्रेशंस को रिकॉर्ड कर सकते हैं. इसको बोला जाता है सिस्मोग्राफ. सिस्मोग्राफ एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके थ्रू हम अर्थक्वेक का मेजरमेंट कर सकते हैं. द एनर्जी रिलीज एट द टाइम ऑफ एन अर्थक्वेक डिटरमाइंस इट्स मैग्नीट्यूड. कितनी एनर्जी से अर्थक्वेक आया है वही डिटरमाइन करता है कि अर्थक्वेक का मैग्नीट्यूड कितना होगा. मैग्नीट्यूड मतलब कि अर्थक्वेक की इंटेंसिटी कितनी ज़्यादा है, वो कितना सीवियर है. इट इज़ मेजर्ड ऑन रिचर स्केल विद नंबर्स रेंजिंग फ्रॉम 0 to 9. और ये किस पे मेज़र किया जाता है? एक रिचर स्केल पे जिस पे हम मेज़र करते हैं कि अर्थक्वेक अगर 0 है तो इसका डिस्ट्रक्शन बहुत कम, और 9 लेवल पे अगर हमारा जो अर्थक्वेक आया है तो उससे बहुत ज़्यादा डैमेज होगा. तो 0 to 6 जो लेवल होता है उसे हम कंसिडर करते हैं नॉर्मल लेवल. और अगर इसके ऊपर जाता है यानी 6 से अबव अगर हमारा इंटेंसिटी है, मैग्नीट्यूड है अर्थक्वेक का, तो वो बहुत ज़्यादा डैमेज क्रिएट करता है. नाउ डैमेज कॉज्ड बाय अर्थक्वेक. किस तरह के डैमेजेस होते हैं हमारे अर्थक्वेक की वजह से? अर्थक्वेक कैन कॉज एक्सटेंसिव डैमेज टू लाइफ एंड प्रॉपर्टी. लाइफ के साथ प्रॉपर्टी को भी बहुत ज़्यादा डैमेज होता है. इट मे कॉज लैंड्स के बीच में यानी हिली एरियाज में लैंडस्लाइड हो जाता है, डैम्स में क्रैक आ जाते हैं और रिवर्स फ्लड कर जाती हैं ड्यू टू अर्थक्वेक. इन सिटीज़ बिल्डिंग्स, कई बार सिटीज़ में तो बिल्डिंग्स भी गिर जाती हैं और इलेक्ट्रिसिटी और टेलीफोन के जो वायर्स है वो कट हो जाते हैं. ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो होता है वो हॉल्ट पे आ जाता है यानी रुक जाता है. इन कोस्टल रीजन्स अर्थक्वेक मे रेज और लोअर द सी बेड. और कोस्टल रीजन में तो सी बेड जो हमारा होता है यानी सी बेड का जो लोअर लेवल होता है या वो या तो उठ सकता है या
कम हो सकता है। सुनामीज मे बी कॉज्ड बाय अंडर सी अर्थक्वेक, और कई बार तो हमारे अर्थक्वेक की वजह से सुनामीज भी क्रिएट होती हैं। So this is all about our chapter in which we have learnt about the formation and the waves of earthquake and types of volcano. Thank you students.